ये VR मंगाया है, फ्लिपकार्ट से मंगाया है। VR ये अप्रोक्स ये 2000 रुपये का है, 1900 रुपीज़ कुछ का है ये। इसको ओपन करते हैं अभी। ये इसको मैं पहले ओपन कर चुका हूँ, इसलिए आपको ऐसे दिखा देता हूँ। और ये इसका कवर है, ये चाइना से इंपोर्ट किया गया है। इरुशु मॉन्स्टर VR, इरुशु कंपनी का है। इसकी वेबसाइट भी है www.irushu.co.in। इसको ओपन करते हैं, अब देखते हैं इसका फर्स्ट व्यू। ये यूज़र गाइड है, इसको बाद में पढ़ते हैं, पहले देख लेते हैं प्रोडक्ट कैसा है। ये फर्स्ट लुक है VR की, देखिए। इसकी प्लास्टिक देख लेते हैं। प्लास्टिक इसकी बहुत बढ़िया है, आप इसको खरीद सकते हैं, टूटेगी नहीं है, बहुत अच्छी प्लास्टिक है। और इसको पहन के देखेंगे इसकी रबड़ कैसी है, कंफर्टेबल है या नहीं। बाकी ऊपर से अभी देख लेते हैं। ये इसका पुश बटन है, इससे स्टॉप और स्टार्ट कर सकते हैं आप जब फ़ोन लगाएंगे। अंदर से अच्छा है, एडजस्टेबल है। फ़ोन एडजस्ट करके देखते हैं इसमें बेस्ट है। अगर ये नीचे से करो तो इसके ऊपर से अभी ऊपर हो रहा है, तो बहुत अच्छा है ये फंक्शन। वैसे होता नहीं है किसी में, एक साइड से ही ऊपर होता है। फ़ोन एडजस्ट करते हैं, फ़ोन बहुत अच्छे से एडजस्ट हो गया, हिल नहीं रहा है ये। और इसके अंदर एक पैकेट भी आता है, जिसको स्कैन करके आप इरुशु की ऐप डाउनलोड कर सकते हैं। उसमें आप 360 वीडियो, HD वीडियो डाउनलोड कर सकते हैं, या ऑनलाइन भी चला सकते हो आप। इसके लेंस 42 mm के है, जो कि हाई क्वालिटी है, जो आपको वीडियो के पिक्सल दिखाने में अच्छे से काम करती है। और इसके लेंस एडजस्टेबल है, यहाँ से ऊपर नीचे हो रहा है, देखिए ये ऊपर नीचे हो रहा है। किसी के स्पेक्स वगैरह लगे होते हैं तो वो इसको अंदर करके उसको पहन के देख सकता है। और साइड से भी है, किसी का फेस बड़ा होता है, किसी का छोटा होता है। मैं आपको दिखा देता हूँ, ये देखिए। तो ये एडजस्ट कर सकते हैं, ये देखिए। ये देखिए, दिख रहा है आपको अच्छे से। अब इसको एक बार पहन कर देख लेते हैं ये कितना कंफर्टेबल है। बहुत ही हल्का वेट है इसका, और बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल है ये। और इस VR की मैंने इसको 1 महीना यूज़ किया है। इस VR की क्वालिटी बहुत अच्छी है। अगर आप 720 पिक्सल पे देखते हो तो नॉर्मल क्वालिटी आती है, और HD अगर आपकी डिस्प्ले है फ़ोन की तो थोड़ी अच्छी क्वालिटी आती है, लेकिन बेस्ट क्वालिटी आपको 2K डिस्प्ले में मिलेगी, जिसमें आप वर्चुअल रियलिटी का अच्छा एक्सपीरियंस कर पाएंगे। तो अगर आप 2K डिस्प्ले वाले फ़ोन अगर आपके पास है, सैमसंग या किसी का भी, मैं कोई ब्रांड रिकमेंड नहीं करता आपको, कोई भी ब्रांड का फ़ोन हो 2K डिस्प्ले हो उसकी, तो आप इसको ले सकते हैं। और इसकी अच्छी क्वालिटी आपको 2K डिस्प्ले में ही मिलेगी। अगर आपके पास फ़ोन है तो आप ये वाला VR ले सकते हैं। और इसकी प्लास्टिक बहुत अच्छी है, ये खुल भी जाती है, यहाँ से एडजस्ट हो जाएगी। यहाँ से भी ओपन हो जाती है, एडजस्टेबल है इसकी। किसी का सर बड़ा होता है, छोटा होता है। और इसकी गूगल कार्डबोर्ड की ऐप भी आती है इसमें, उसको आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं और अपने घर का व्यू देख सकते हैं फ़ोन लगा के। इसको ओपन करके आप अपने घर का व्यू देख सकते हैं गूगल कार्डबोर्ड में जाकर।
बहुत ही अच्छी प्लास्टिक है इसकी। इसको मैंने 1 महीना यूज़ किया है। आप फ्लिपकार्ट अमेज़न से मंगवा सकते हैं और इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहाँ से मंगवा सकते हैं। और ये पेड रिव्यू नहीं है, इसको मैंने खुद से बाय किया है और मैं अब इसका रिव्यू कर रहा हूँ 1 महीने बाद। ये उसका बिल है, इसको मैंने मंगाया, विपिन सेन जी ने मंगाया ये, ठीक है। ओके, थैंक यू। सब्सक्राइब करना इस चैनल को और भी रिव्यू जानने के लिए, और भी मज़ेदार पिक्चर्स रिव्यू जानने के लिए। एक्सपीरियंस दिखाऊंगा मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में कि फर्स्ट एक्सप्रेशंस कैसे आते हैं इसमें 2K डिस्प्ले के साथ। अभी मेरे पास फ़ोन नहीं है 2K डिस्प्ले का, वरना मैं आपको अभी दिखा देता। मैं आपको बाद में एक्सपीरियंस वीडियो बना के दिखाऊंगा। ओके, थैंक यू, बाय बाय।